जो लोग गाड़ियों को चोरी करके ले जाते हैं, आज उनके लिए गाड़ियों का पाप डे मनाया जाएगा। चलिए देखते हैं कि कौन सी गाड़ी चोरी की गई है। लगता है यही गाड़ी चोरी की गई है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार एग्जाम में जो भी पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और अपने 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा और जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। जय जरूर लिखना। और इसका तो पापड़ ही बन गया।